सुप्रभात दोस्तों। आज मैं कश्यप आयुर्वेदा के माध्यम से आप सभी को कुछ खांसी जुकाम के बारे में कुछ दवाइयाँ रिकमेंड करने वाला हूँ। जैसे कि आजकल की दिनचर्या में खांसी आम बात है, लेकिन एंटीबायोटिक खाने की वजह से वो खांसी सूखी खांसी में बदल जाती है और वो बड़ी कष्टदायी हो जाती है। आज मैं 20 साल से 50 साल तक के लोगों के लिए खांसी की अचूक दवा आयुर्वेदिक के माध्यम से आप सबके सामने बताने जा रहा हूँ। यह चैनल कश्यप आयुर्वेदा है। यहाँ पे आपको सभी गंभीर से गंभीर बीमारियों के बारे में जानकारी मिलेगी। सबसे पहले आपको खांसी के लिए सितोफलादी चूर्ण 10 ग्राम, तिलकुट चूर्ण 10 ग्राम, लक्ष्मी विलास रस 10 गोली, परिवार पुष्टि 5 ग्राम, अफरक भस्म 5 ग्राम। यदि गंभीर खांसी है और 10 दिन से ज़्यादा खांसी को आते हुए हो गए हैं तो आप इसमें बसंत मालती रस की 10 गोली भी मिला सकते हैं। ये दवाई आपकी 40 ग्राम बन जाएगी करीब, जिसे आपको 1 ग्राम की मात्रा से सुबह शाम शहद के साथ खाना होता है। और खाने के बाद या खाने के पहले आप स्वासारी सीरप भी पी सकते हैं, जो दिव्य कंपनी का आता है। शहद का काम भी करेगा ये, यदि आपको शहद नहीं मिलती तो। और खाने के बाद आपको आरोग्य वर्धनी घटी 1 गोली सुबह शाम खाने के बाद पीनी है। इसके साथ आपको ठंडे चावल, बादीली चीज़ें जैसे बैगन हुआ, सेम सब्जी हुई, पत्ता गोभी, इनका थोड़ा परहेज कर देना। 20 दिन के अंदर आपकी खांसी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। धन्यवाद।